एक बार की बात है, एक छोटा सा हरा जादुई तोता था जिसका नाम था टिंकू। टिंकू के पास एक अनोखी आकत थी। वो जिस भी चीज को अपनी चोंच से छूता वह चमक उठती और जादू सच कर देती। एक दिन जंगल में एक रोता हुआ हिरन मिला। उसका टूटा हुआ सींग देखकर टिंकू ने कहा, चिंता मत करो। उसने अपनी चोंच से छुआ और झट से हिरन का सींग चमकदार सोने का बन गया। इस जादू की खबर पूरे जंगल में फैल गई और सब ने टिंकू को अपना चमत्कारी दोस्त बना लिया। टिंकू ने कहा, सच्चा जादू दूसरों की मदद करने में है।